हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि टाइपिंग टेस्ट में दिक्कत है, मैं या तो आपने कम स्ट्रोक किए हैं और या तो आपने मिस्टेक्स ज़्यादा किए हैं, ऐसा लग रहा है आपको, इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। मैं आपको बताऊंगा कि आज मतलब और कौन से तरीके हैं जिससे आपको पोस्ट मिल सकती है। ठीक है, पहले तो डिस्कस करते हैं क्या क्या चीज़ें मैटर करेंगी। पहली चीज़ें हैं नॉन टाइपिंग पोस्ट में कौन कौन सी लेवल 2 और लेवल 5 की पोस्ट हैं। ठीक है, कौन कौन सी पोस्ट हैं। सो लेवल 2 के लिए देख लीजिए, ट्रेन्स क्लर्क है एक पोस्ट। ठीक, लेवल 5 में आपका है गुड्स कार्ड और सीनियर कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क। ये दो पोस्ट है आपके लेवल 5 की। ठीक, और ये एक पोस्ट है आपकी लेवल 2 की। अगला पॉइंट देखते हैं, वैकेंसीज ऑफ नॉन टाइपिंग पोस्ट फ्रॉम योर जोन। ठीक है, आपके जोन में नॉन टाइपिंग पोस्ट की कितनी वैकेंसीज हैं। मैं यहाँ 2 जोन की बात कर रहा हूँ, मतलब एक ऐसा एग्जाम्पल लिया है मैंने। जैसे गोरखपुर जोन की बात करें तो ट्रेन्स क्लर्क की यहाँ 24 पोस्ट है, गुड्स कार्ड की 56 और सीनियर कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क की 231 पोस्ट है। ठीक है, ये दोनों आपकी हो गई 5 की और ये आपकी एक हो गई लेवल 2 की। ठीक, अब प्रयागराज जोन की बात करें। ठीक है, इलाहाबाद जोन ट्रेन्स क्लर्क की आपकी हो गई 83, मतलब आपको पता है इलाहाबाद जोन से वैकेंसी ज़्यादा हैं, और ये लेवल 5 की। ठीक, 2 और 5 ट्रेन्स क्लर्क की आपकी 83 पोस्ट और गुड्स कार्ड की 1406, कॉमर्स से कम टिकट क्लर्क की 745 पोस्ट। ठीक है, तो ये भी चीज़ आपकी मैटर करेगी कि आपको नॉन टाइपिंग पोस्ट मिल सकती है या नहीं। ठीक है, और सबसे बड़ी चीज़ अब क्या मैटर करेगी वो देख लीजिए, कट ऑफ से आपके कितने मार्क्स अधिक हैं। ठीक है, जैसे जब कट ऑफ आई थी लेवल 2 और लेवल 5 की, ठीक, तो कट ऑफ तो मान लीजिए 70 आई थी, आप मेरे गोरखपुर जोन से 70 आई थी लेवल 5 की, और लेवल 2 की अप्रॉक्स 63 के आसपास आई थी। ठीक है, सो इसमें आप कितने अधिक नंबर पा रहे हैं। मान लीजिए 70 आई लेवल 5 से, 80-85 है। ठीक, और लेवल 2 की 363, आपके उसमें भी 80 एबव हैं, 85, 86 हैं। ठीक, यहाँ आपके हो गए 15 मार्क्स अधिक, यहाँ आपके हो गए करीबन 23 मार्क्स अधिक। ठीक, तो नॉन टाइपिंग पोस्ट मिलने के लिए ये भी मैट्रिक करेगा कि कितने मार्क्स आपके पहली वाली कट ऑफ में ज़्यादा थे। 10 से 20 या 30 ऐसे हैं ज़्यादा, तो चांसेस अधिक हैं। ठीक, बाकी कैटेगरी वाइज भी चीज़ें हैं जो मैट्रिक करेंगी, और सबसे बड़ी चीज़ जो मैट्रिक करेगी आपका पोस्ट प्रेफरेंस क्या भरा है आपने, ये भी मैट्रिक करेगा कि नॉन टाइपिंग पोस्ट आपको मिल सकती है या नहीं मिल सकती है। ठीक है, सो ये कुछ पॉइंट्स थे जिसको डिस्कस करना जरूरी था कि नॉन टाइपिंग पोस्ट आपको मिल सकती है या नहीं। ऐसे कोई घबराने की बात नहीं है कि टाइपिंग टेस्ट खराब हो गया तो क्या होगा क्या नहीं। ठीक है, मैंने जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी वो डिस्कस कर दी हैं, क्या हो सकता है आगे क्या नहीं। ठीक है, बाकी तो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा। ठीक है, ओके, थैंक यू गाइस।